Knowledge Park, the creative school, school for quality and innovative education. Admissions are open. Haji Builders and Developers, beautiful home for sale with all facilities. Sri Lakshmi Prasanna Traders, specialist in edible oil, coconut oil and ghee available here. JK Tire Truck Wheel Service Center का इनॉग्रेशन। नमस्कार, मैं वर्षा रानी, आप देख रहे हैं बीके न्यूज़। बीके न्यूज़ में आपका स्वागत है। बसों कल्याण नेशनल हाईवे 65 कोडाल के करीब जीएम होलकुंदे ने जेके टायर व्हील सर्विस सेंटर को ओपन किया है। इस सेंटर में टोटल व्हील अलाइनमेंट, व्हील बैलेंसिंग, नाइट्रोजन इन्फ्लेशन, रेडाइल टायर रिपेयर के साथ सभी ट्रक सर्विस मेंटेनेंस किया जाता है। जेके टायर कंपनी ने पूरे भारत में अब तक 80 जेके ट्रक व्हील सर्विस सेंटर ओपन किया है और बसों कल्याण में ये 81वां सेंटर ओपन किया है, जो बसों कल्याण का पहला जीएम होलकुंदे द्वारा ओपन किया गया, जिसका उद्घाटन 15 जून 2023 को कोडाल एस विलेज नेशनल हाईवे 65 पर किया गया। इस उद्घाटन प्रोग्राम में जेके टायर के चीफ जनरल मैनेजर फ्लैट मैनेजमेंट संजीव शर्मा, विनय जी डी जोनल हेड, रैक्सिन रीजनल मैनेजर और टीम जीके टायर हुबली मौजूद रहे। इस जीएम होलकुंदे जेके ट्रक व्हील सर्विस सेंटर का उद्घाटन संजीव शर्मा और सर्विस सेंटर के ओनर मल्लिकार्जुन होलकुंदे के हाथों किया गया। Allied Industry, AAC Blocks, construct your dream home with quality products. Sohom Electronics, home appliance furniture. ARK गिरी, सिल्क एंड साड़ी। इस मौके पर संजू शर्मा ने जीएम होलकुंदे और उनकी टीम को मुबारकबाद दी और कहा कि बसों कल्याण से जीएम होलकुंदे द्वारा हमारी कंपनी जेके टायर को सपोर्ट मिलेगा, क्योंकि मल्लिकार्जुन होलकुंदे का नेटवर्क जो जीएम होलकुंदे के नाम से बसों कल्याण ही नहीं महाराष्ट्र और आंध्रा में भी अच्छा है, जो ये डीजल पेट्रोल भी सेल करते हैं, जिससे जेके टायर को अच्छा बिजनेस मिलेगा। ये सेंटर हमारा कंपनी के साथ खुल रहा है, जिस लोकल बिजनेसमैन के साथ हम एसोसिएट हो रहे हैं, मिस्टर मल्लिकार्जुन साहब, और मैं अभी जितनी देर उनसे मिला हूँ या उनके बेटे से मिला हूँ अभी, उसमें मुझे इतना खुशी हुई मिलके कि वी आर कनेक्टिंग विद ए वेरी नाइस पर्सन। Residency English Medium Public School, admissions are open. Just public school English medium, free admission, no donation. Very good businessman and very energetic team. So thank you very much. And इनका इस एरिया में, रादर पूरी बेल्ट में या पूरे महाराष्ट्र से लेके कर्नाटका और इवन आंध्रा और एडजॉइनिंग स्टेट्स के अंदर जितनी बड़ी ट्रांसपोर्ट कंपनियां हैं, ये उनके साथ एसोसिएटेड है, जिससे हमारे को इनके एक्सपीरियंस का पता चलता है, नॉट ओनली इन फ्यूल लाइन बट इन ट्रकिंग इंडस्ट्री एंड नाउ इन बिग टायर्स, ट्रक टायर्स आप देखते हैं ये सब। और उसके बाद इनके 2 और सेंटर्स हैं कार टायर के लिए। सो हमारी ग्रोथ जेके टायर की काफ़ी हद तक उसका श्रेय इस बात को जाता है कि ऑल ओवर इंडिया में हम आपके जैसे लोगों के साथ जुड़े हो। तो मैं अपनी तरफ से होलकुंदे साहब को, उनके पूरे परिवार को, उनके ब्रदर, उनके बेटे और उनकी सारी मैनेजरियल टीम, उन सब को बहुत बहुत बधाई देता हूँ कि आप बिजनेस में ऐसे ही प्रगति करते रहें और हमारी प्रगति भी कहीं ना कहीं ऐसे सूझवान, ऐसी सोच वाले बिजनेसमैन और ऐसी एनर्जी वाली टीम उसके साथ जुड़ी हुई है।